मुझे हिचकी हो रही है, कोई आधे घंटे से हिचकी हो रही है, देख रहे हैं आप, और ये मुझे कंटिन्यूसली हो रही है। तो अगर आपको हिचकी हो रही है तो उसका बड़ा आसान सा हल है। आपने क्या करना है, इन 2 अंगूठों से अपने नाक को ऐसे बंद करना है, ब्लॉक करना है, और ये वाली जो 2 फिंगर्स हैं ये आपने देनी है, इससे अपने कानों को ब्लॉक करना है एक साथ, और फिर आपने करना है 3 दफ़ा आपने स्वेलो करना है। ठीक है, तो आए मेरे साथ इसको रिपीट करते हैं। ये मैंने किया, अब वेट करते हैं आया मेरी हिचकी रुकी है या नहीं रुकी। हिचकी ठीक हो गई। अगर आप लोगों को भी ये हिचकी काफ़ी देर से हो रही है तो ये वाला तरीका आजमाएं और आपकी हिचकी विद इन सेकेंड्स ख़त्म हो जाएगी। अगर ये ट्रिक आप लोगों के काम आती है तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।